माशाल्लाह वेलकम होम आलिमा फाजिला है ये माशाल्लाह। मेरे को एक पेन पेपर जो ना मैं भी नोट कर फातिमा फातिमतु जहरा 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 जी कहाँ रहते आप? मैं रियासत नगर में रहती हूँ। अच्छा हाँ, ये बच्ची जुनेरा फातिमा, ये बच्ची आप जो है आलिमा आलिमा फाजिला है। हाफिज भी आप? नहीं नहीं आलिमा फाजिला है। अल्लाह ताला आपको अर्थ अजीम अता फरमाए दीन और दुनिया में। अल्लाह सबके लिए दुआ करिए, सबके लिए दुआ करिए। اهدنا صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اے اللہ اے رحمان الرحیم اے غفار اے ستار اے جبار اے زلزلالی والی کرام ہم پھر ایک مرتبہ آپ کے دربار میں حاضر ہیں۔ اے میرے مولا ہم ناکار بندوں اور بندیوں کی گناہوں کو معاف فرما۔ اے میرے مولا ہم گناہوں دنیا کے دلدل میں گناہوں میں اس طریقے سے پھنس چکے ہیں۔ اے میرے مولا آپ کے علاوہ ہمیں کوئی اس دلدل سے نکالنے والا نہیں ہے۔ اے میرے معبود اے میرے بادشاہ اے میرے رحمان الرحیم اے بادشاہوں کے بادشاہ ہمیں اس دلدل سے نکال دیجئے۔ اے رحمان الرحیم امداد اللہ صاحب کو اللہ تعالیٰ صحت کاملہ عاجلہ دائمہ مستقرہ عطا فرمائیے۔ اے میرے مولا امجد اللہ خان صاحب کی دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے سے حفاظت فرمائیے۔ اے میرے مولا جو بھی ان پر بری نظر ڈالے ہیں میرے مولا ان کی نظر کو ان سے ہٹا لیجئے۔ اے میرے مولا امجد اللہ دشمنوں کو ان سے بچائیے۔ اے میرے مولا اے رحمان الرحیم جادوگروں کے جادو حسد کرنے والوں کے حسد سے اے میرے مولا شیطان کے وسوسے سے دماغ کے سائے سے امجد اللہ خان صاحب کی دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے سے ہر جانب سے اور ان کے گھر میں ہر ایک ممبر کے اور انہیں اہل خاندان کے ممبر کی تمام کی حفاظت عطا فرمائیے۔ اے میرے مولا اے رحمان الرحیم امجد اللہ خان صاحب کے والد مرحوم امان اللہ خان صاحب کو کرر کروٹ جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام نصیب فرمائیے۔ مولا اے رحمان الرحیم اے میرے مولا امان اللہ صاحب جس طریقے سے دنیا میں نام کما کے گئے ہیں میرے مولا اسی طریقے سے ان کے اولاد کو ان کا نام اونچا رکھنے کی توفیق عطا فرمائیے۔ اے میرے مولا امجد اللہ خان صاحب کے والد امان اللہ صاحب کا نام دنیا میں تو قیامت روشن۔ اے میرے مولا ان کے نیکیوں کا اے میرے مولا ان کے ناموں اسی طریقے سے سلسلہ جاری ہے۔ میرے اللہ خان صاحب کو اسی نقش قدم پر بنائیے۔ اے میرے مولا اللہ خان صاحب کی دائیں سے بائیں سے حفاظت فرمائیے۔ قدم پر نیکی قدم قدم پر ترقی عطا فرمائیے۔ اے میرے مولا رحمان الرحیم جس طریقے سے آپ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے نکالا تھا اے میرے مولا امجد اللہ خان صاحب اور سلیم انکل تمام کے تمام دوست احباب جو اس دین کی تبلیغ میں دین کے کاموں میں مشغول ہے اے میرے مولا ان تمام کو اسی طریقے سے اس مصیبت سے نکال دیجئے۔ اسی طریقے سے لوگوں کی خدمت کرنے والا دین کی خدمت کرنے والا تا قیامت تک بنائیے۔ اے مولا اے رحمان الرحیم اے غفار جب تک جس طریقے سے سورج کی روشنی اے میرے مولا ساری کائنات میں پھیلی ہوئی ہے اسی طریقے سے امجد اللہ خان صاحب اور سلیم انکل اور ان کے تمام دوست احباب
आप जो दिन के कामों में लगे हुए हैं मेरे मौला, उनकी रोशनी हर तरीके से हर जाने पहुंचे। ऐ मेरे मौला रहमान रहीम, ऐ गफार, ऐ सत्तार, ऐ जबार, हामिद भाई साहब को ऐ मेरे मौला अजर अजीम अता फरमाइए। ऐ मेरे मौला ऐ रहमान रहीम, ऐ गफार, ऐ सत्तार, जिस तरीके से आपने हजरत अय्यूब अलैहि सलाम को बीमारी से नजात दी थी ऐ मेरे मौला, उसी तरीके से अहमदुल्ला खान साहब और सलीम अगर उनके दोस्तों को ऐ मेरे मौला दिन ब दिन तरक्की अता फरमाए। ऐ मेरे मौला ऐ रहमान रहीम, ऐ गफार, ऐ सत्तार, ऐ जब्बार, ऐ रहमान रहीम, इनकी इस खिदमत को कबूल फरमाइए। ऐ मेरे मौला उनके कदम कदम पे तरक्की अता फरमाइए। ऐ मेरे मौला जालिमों के जुल्म को हटाइए। ऐ मेरे मौला उन पे जो भी बुरी नजर डाले ऐ मेरे मौला, ऐ मेरे मौला उन्हें नेक हिदायत दीजिए। ऐ रहमान रहीम अहमदुल्ला खान साहब बाप, ऐ मेरे मौला इसी तरीके से लोगों की खिदमत करने वाला बनाइए। ऐ मेरे मौला कौन इतनी ठंड में ऐ मेरे मौला लोगों की खिदमत के लिए रात बैठते हैं मेरे मौला, लेकिन आपने दीन की खिदमत करने के लिए अहमदुल्ला खान साहब को, सलीम अंकल को, उनके दोस्तों को चुना है मेरे मौला। ऐ रहमान रहीम उनका एक एक मिनट का अजर अजीम सवाब अता फरमाइए। ऐ मेरे मौला उनका एक एक सेकेंड का अजर अजीम अता फरमाइए। ऐ मेरे मौला उनकी रातों को जागना है मेरे मौला आपके दरबार में कबूल फरमाइए। ऐ मेरे मौला ऐ रहमान रहीम उनके रातों में जागना, लोगों की खिदमत करना, घर घर जाकर लोगों की परेशानी को पूछना है मेरे मौला। ये उसी तरीके का वाक़ है हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रात भर नहीं सोते थे, कहीं मेरा पड़ोसी भूखा तो नहीं सोया। अरे मेरे मौला इस तरीके से आज फिर से पैदा कर दिया है मेरे मौला। ऐ रहमान रहीम खुलफ़ाए राशिदीन है मेरे मौला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भूखे सो गए, एक खजूर घर में था है मेरे मौला, ये किसको खसर करूँ, मुल्के रात भर नहीं सोते थे मेरे मौला। नहीं सोते थे ये मेरे पास है, इसका क्या जवाब दूं मैं। ऐ मेरे मौला इसी तरीके से ऐ मेरे मौला खुलफाए राशिदीन जैसे इमाम अता फरमाइए हम लोगों को। ऐ मेरे मौला मुसलमान की माँ बेटियां परेशान है ऐ मेरे मौला, और उनको एक ऐसा भाई अता फरमाइए जो उनकी परेशानी को दूर फरमाए। ऐ मेरे मौला ऐ रहमान रहीम आपने जिसको चुना है मेरे मौला उस दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमाइए। ऐ मेरे मौला गरीबों की मुफलिसी फकीरों की मुफलिसी को दूर करने वाले को सहयोग दीजिए। ऐ मेरे मौला कोई अपने मफाद के लिए नहीं बैठे हैं मेरे मौला, आपकी खिदमत के लिए, आपके दीन की खिदमत के लिए, तबलीग के लिए बैठे हुए हैं मेरे मौला, उन्हें तरक्की अता फरमाइए। ऐ मेरे मौला ऐ रहमान रहीम ऐ गफ्फार ऐ सत्तार हमारी टूटी फूटी दुआ को कबूल फरमाइए। ऐ मेरे मौला इसी तरीके से ऐ मेरे मौला ता क़यामत अहमदुल्ला खान साहब से खिदमत लीजिए दीन की। ऐ मेरे मौला आप जिसको चाहते हैं मेरे मौला आप उसी से दीन का काम लेते हैं मेरे मौला, आप जिसको चाहते हैं मेरे मौला रहमान रहीम उसी से दीन का काम लेते हैं, उसी के जेब से एक रुपया 10,000 कितने भी हों निकलते हैं मेरे मौला। जब तक आपका हुक्म ना हो वो बंदा हरगिज़ गवारा नहीं करता है मेरे मौला, वो नरम दिल वो इंसान अहमदुल्ला खान साहब है मेरे मौला, उन्हें सहत दीजिए। ऐ मेरे मौला उनकी हर कोशिश को ऐ मेरे मौला कामयाब अता फरमाइए, उनके मांगने से पहले ऐ मेरे मौला तमाम दुआओं को कबूल फरमाइए। ऐ मेरे मौला दुश्मनों के दुश्मनी से इनको दूर रखिए ऐ मेरे मौला। ऐ रहमान रहीम अहमदुल्ला खान साहब की हर बार तरक्की अता फरमाइए। ऐ मेरे मौला हर कोशिश करने वालों की है मेरे मौला हार नहीं होती है मेरे मौला, इसी तरीके से अहमदुल्ला खान साहब ता क़यामत कोशिश करते रहेंगे मुसलमानों के लिए मेरे मौला, लड़ते रहेंगे मेरे मौला, उनकी इस लड़ाई को है मेरे मौला कामयाब अता फरमाइए। ऐ मेरे मौला रहमान रहीम अहमदुल्ला खान साहब सलीम अंकल और तमाम के तमाम लोग जो भी दीनी खिदमत में लगे हुए हैं मेरे मौला उन्हें तरक्की अता फरमाइए, उन्हें सूरज चाँद की तरह चमकाइए। ऐ
मेरे मौला और इनके अहले खानदान में जो भी मरहूमीन है मेरे मौला, उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मुकाम नसीब फरमाइए। ऐ मेरे मौला, यहाँ पर जितनी भी मेरी माओ बहने बैठी हुई है मेरे मौला, उनकी हर बीमारी, हर परेशानी, हर मुसीबत को दूर फरमाइए। ऐ मेरे मौला, यहाँ पर जितनी भी मेरी माओ बहने बैठी हुई है मेरे मौला, उन तमाम को नमाजी परहेजगार बनाइए। ऐ मेरे मौला, गोशे पर्दे का एहतियात करने वाला बनाइए। ऐ मेरे मौला, शिर्क जैसे बड़े अजीम गुनाह से हम तमाम की हिफाजत फरमाइए। ऐ रहमान रहीम, तमाम उम्मत मोहम्मदिया की हिफाजत फरमाइए। ऐ मेरे मौला, तमाम उम्मत मोहम्मदिया के मरहूमिन की मगफिरत अता फरमाइए। ऐ मेरे मौला, हमें दुआ मांगने नहीं आती है मेरे मौला, हमें जो भी टूटी फूटी दुआ मांगी है आपके महबूब के सदके तुफैल में, तमाम दुआ को कबूल फरमाइए। ऐ मेरे मौला, इस दुआ को आप सल्लम के सदके तुफैल में इस दुआ को कबूल फरमाइए। ऐ मेरे मौला, ऐ रहमान रहीम, हमारी इस दुआ को कबूल फरमाइए। सुभाना सुभाना रब्बिल इज्जत अम्मा यसीफुन व सलाम अल मुरसलीन। अब इंडो यूएस हॉस्पिटल को सुबह भी जाया, उन्होंने बोले 12,000 रुपए दियो लेंस के साथ कम से कम। तो मैं बोला अरे 6,500 रुपए भेजाता हूँ, बेहतरीन लेंस डाल देके इनका कल ऑपरेशन कर दो, 6,500 रुपए इनको होना है खाली, वहाँ राजकुमार के भेजा देना इंडो यूएस। इनका कोई अकाउंट नंबर है आपका? आपका नहीं कोई अकाउंट नंबर? गूगल पे है आपके? कोई घर वालों का किसी का है? ये तो मैं अभी 5 दला देता हूँ, 6,500 में दलाए, या मेरे कने डाल दो, मैं राजकुमार को भेजा देता हूँ, या राजकुमार को डायरेक्ट डला दो। नहीं, आपका नहीं भेजा है तो मेरे कने भेजा डालो। ठीक है, नाम है आपका? सफिया। आप बोलो, सफिया नहीं, क्या प्रॉब्लम है? इनको गठिया है 15 साल से। हाँ। और इनकी जो बैक साइड की हड्डी है, रेड की हड्डी, हाँ, उनसे ज्यादा नहीं बैठ सकते, बेड रेस्ट है। इतना दवाया है वो ला रहे नहीं कम, और अब गवर्नमेंट का उसका सब इलाज करा है, एपेक्स हॉस्पिटल में चल रहा है इनका इलाज, 4-5 महीनों से सब हेल्प लेके। इनके हस्बैंड और बच्चे? हस्बैंड नहीं है इनके, बच्चा है, एक बेटा एक बेटी है, बेटी की शादी 4-5 दिन मिलके करे, बेटा है 15। बेटा क्या काम करता है इनका? बेटा मॉल पे जा रहे हैं उन्होंने। अच्छा। इनको पूरा एक महीने का क्या खर्चा है इनका? इनका नहीं, माँ पूरा इलाज का, आपका इलाज राशन सब मिला के एक महीने का खर्चा क्या है? एक महीने का खर्चा दवा को कितने लगते तुम्हारे? दवा को 2500 रुपए लगते हैं, 2500 रुपए दवा को लगते हैं, घर का दवा कितना है खर्चा जुमला? 7,000 रुपए हो गए तो बस है आपको। इनका अकाउंट है? बेटे का है, बेटे का है। ठीक है, किसी का एक जनों का अकाउंट गूगल पे दियो। मेरे कल एक जने फोन करे थे कि कोई ऐसा है तो केस आप बोलो, हर महीना में 6,000 रुपए डालता हूँ बोल के, मैं इनका फॉरवर्ड कर देता हूँ, हो जाता है। सिलेंडर परसों और दिए आप लोग नाले पे के, पहचान लिया ना अमानुल्लाह खान साहब के बेटे, वो आप लोग मुर्तुजा नगर गंगा नगर डबीरपुरे के हमारे अपने लोग हैं जो हमेशा अपना साथ देते हैं लोगों, और राशन दवाएं वगैरह इसी तरह आके घर में मेरे पास से ये लोग ले आते हैं, इनका पूरा रजिस्टर भाभी के ने लिखा हुआ है। बोलेंगे बाजी को आके ले, बाजी कहने जाके बोलो दे दो ना उनको, दो दे के भिजा दो ना। अच्छा, दो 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 दो, हेलो, जमा करो चिट्ठियां, चिट्ठियां जमा करते जाओ, चलो ले लो अम्मा, इनको दे दो, चलो बैठो अम्मा, बैठो जरा जरा बैठ, एक साथ मत दौड़ो भाई, बैठ जा जरा अम्मा, बैठो पहले, क्लियर हो तो यहाँ बाहर कोई है तो भी लाओ, मर्दानी में कोई जेंट्स में लेबर आओ, इधर लाओ, बचते बहुत है, बहुत नहीं बाहर भी है, दुआओं में याद रखना अमजदुल्लाह खान को, याद रखना दुआओं में, दुआओं में और दावतों में भी। हाँ मक्का मस्जिद में, अम्मा मक्का मस्जिद में कई कोई लौट रहे? अच्छा डाले ना जाके होटा। हाँ ले लो आप, दो ले लो, दो लेके जाओ, लेके जाओ, उस्मानिया में है ना, लेके जाओ, दो लेके जाओ, दो दे दो, दवाखाने के लिए भी लेके जाओ, जाओ दो लेके जाओ, मैं उधर जाओ, एक हो गई और एक लो, और एक लो, चलो। वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम, दुआओं में याद रखो, ठीक
मिर्चियां लेते जाओ। हेलो इनका क्या आप लोग बाहर जाओ बेटे। राशन भी ऐसे जाता अपने घर से। ये टोटल कितने हैं आपके लिए? 100 थे। नहीं नहीं लेडीज का हिस्सा अच्छा बहुत राशन वगैरह देते थे। 100-150-200 गंगानगर से पूरा वहाँ तक पूरा। सिस्टमेटिक रहता अपने को सब तो भाभी का निजाम रहता पूरा। भाभी का निजाम रहता पूरा। महक पूरा नाम महक महरीन महक महरीन माशाल्लाह। कौन से स्कूल में? माशा अच्छा पढ़ते। कहाँ है आपका मकान? माँ जमा को इसका होगा ना चलिए जाओ जाओ मम्मी निकल रही हूँ नहीं चलो आओ जल्दी जल्दी आओ जी। वो कोई बात करना चाह रहे थे ना मेरे से? आइए आइए बात करने वाले चलो। एक चिट्ठी है ना चलो एक मिनट वो जरा खा दो मिनट जब बोले ना। हाँ आप बोले ना। हाँ क्या तुमको भी होना? हार्ट पेशेंट है बीवी लगे ना? नहीं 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 हार्ट और दिमाग दोनों। चलो हार्ट दिमाग करते चलो जाओ देखो फिर दोस्त बाहर कोई जेंट्स है लेबर से अली होटल के लेबर से अली होटल के बच्चों को भेजो बस अपने घर का पता समझो इनकी बच्ची की शादी का हेल्प अच्छी बात है घर का पता कहते समझो ठीक है। अब आपको क्या हेल्प होना आपको? फाइनेंस कितना है और घर का किराया कितना है कितने इंस्टॉलमेंट है आपके? जी एक साल का है दो साल फिर गए। दो साल का फिर गया अभी एक साल है जी। हर महीना कितना है आपको? जी हर महीना 6000 है। 6000 रुपए है जी। एक साल के कितने होते हैं? 12 महीने के जी। आप जो है यहाँ से फाइनेंस में लिए ना लेके आना सब फिसल बंडे में रहते जी। आपके बहुत बड़े फॉलोअर मियाँ भी है दोनों भी है पांच बच्चे हैं एक बच्ची आलिमा एक बच्ची आलिमा का कोर्स कर रही मैं करा रहा हूँ आलिमा का कोर्स एक बच्चा मदरसे में है एक बच्चा मदरसे में उसकी भी फीस भरता हूँ। दो बच्चे हॉस्टल में है हस्बैंड को नजर नहीं आता आंखों को कम आता शुगर की तरफ शुगर की दो बार ऑपरेशन कराया फेल हो गया। कौन है हस्बैंड इनके? इधर बोलो इनके हस्बैंड को बोलो। हाँ इनके हस्बैंड बिठाओ इधर बुला बिठाओ जी। तो पांच बच्चे हैं बड़ी मुसीबत से घर चलता पानी भी नहीं आ रहा था मैं जाके जो है वहाँ बोल बता के जो है वहाँ पे जो है घर में एक पानी का नल लगा दिया मोटर कराए प्राइवेट में 15000 खर्चा लेके कराई अभी 15000 देने का खुद घर के हालत नासाज है। ठीक है इनको एक बार मेरे खाने भेजो ना अपन बनाएंगे आप एक काम करो आप एक 10 मिनट बैठ जाओ आपके हस्बैंड साथ में है अच्छा आपके वाले सबसे बहुत अच्छा पहचानता हूँ मैं अच्छी खर्चा करके पूरा करी मैं अपना। क्या सर्जरी कराए? कुछ भी नहीं कराई फट गए थे लग के पूरे कराए एंडोस्कोपी करा के इमोशन से खून जा रहा था वो 80% लीवर डैमेज। कहाँ रहते आप? याकूतपुरे में कहाँ रहते? हैदराबाद के सामने। अच्छा कितने बच्चे आपको? दो है
किराए का घर है, अब तक मैं उनको करी अच्छा, मगर अभी टैबलेट्स को कैसे। आपके हस्बैंड का वो मेडिकल रिकॉर्ड पूरा है। एक महीने का क्या खर्चा आपके शौहर का? एक महीने के दवाएं के 7,000 और ले लेते 7,000 रुपए होते हैं। अब है आपके शौहर साथ में? आपके अब नहीं आए मेरे साथ। बुला सकते वो रिकॉर्ड मंगा सकते हैं? वहाँ बैठो, बैठ के दीवान खाने में फोन करो उनको, वो रिकॉर्ड लेके आओ। अगर उन्होंने नहीं है तो बच्चे अवेलेबल है तो लेके आओ। आपका अकाउंट गूगल पे है? मैं जाके लाना पड़ता है। कितनी देर में लाते हैं आप? आधे घंटे में लाते हैं। जाओ लेके आओ, जाओ सब लेके आना। माप लगा तैयारी से आना। शोहर का इंतकाल हो के 9 महीने हो रहा। आप अप्लाई करे? अप्लाई करना ना माँ आप। एक मिनट, ठीक है, आपकी बच्ची जो डिग्री कर रही है उसकी कुछ फीस वीस की अपन मदद करेंगे। पहला काम ये करो, आपके ना डेथ सर्टिफिकेट है आपके हस्बैंड का? ठीक है, आप कल जाके कोई भी ई सेवा सेंटर पे साधारण अनवर भाई का नंबर देके भेज दो बड़े मियां को। ले लिए? नहीं ले लिए, दिए आपने? मैं दिया ना अनवर भाई कने। जाओ उन्होंने पहले अप्लाई कर देते फिर। नहीं नहीं, आपके कितने बच्चे हैं? 3 बच्चे हैं। कौन से स्कूल में पढ़ रहे? यहाँ पे पढ़ा रही थी इस्लामिया कॉलेज स्कूल का, नहीं उधर छोटा स्कूल है, पढ़ा रही थी। तो आपके हस्बैंड क्या करते हैं? ऑटो चलाते हैं। आप कुछ काम करते हैं? घरों में काम करती हूँ। ठीक है, तो कितनी है फीस? ठीक है, आप एक काम करो सलीम भाई, आपका इश्यू ये है, आप कल आपके स्कूल को जाओ। स्कूल का लेटर पैड होता मैं निकाल दी, मैं स्कूल में से फीस बनने में नहीं बने। फीस नहीं कब निकाले? निकाल के 2 महीने हो रहा। तो सलीम अंकल के मैं थी, हम ये परवेसी के स्कूल को भी गई थी, वहाँ से भी झिड़के हम लेके बात हम करके वो करके भेज दिए थे। नहीं पढ़ा सकते तो घर में रख लो, कर लो। कौन से स्कूल को गए थे? अकबर अवेसी के, ये क्या बोलते यहाँ पे आप एक काम करो, आप पुराने जो स्कूल में आपके बच्चे पढ़ रहे थे ना, कल जाओ मेरा कार्ड लेके आप। क्या नाम बोले स्कूल का? स्कूल का मालूम, अंदर गली का जो आप बोल रहे हैं, सो छोटा है। आप कल जाओ, अब आपके बच्चों को दोबारा वो मैं भी बेवा, हमारे भी बेवा है, हमें कोई भी कमाने वाले नहीं है। अपने ऊपर अम्मी की भी तबीयत। आप ब्लैंकेट नहीं लिए? ये नहीं, अम्मी की। अच्छा, ये वो सीरियस है, कल अभी भी दवाखाने से चाहिए। 4 बजे अभी की। आपके वालदा दवाखाने में एडमिट है? ये लाली है। आपके वालदा? मेरी तबीयत खराब है, मेरी बच्ची एक है बेटी, बेवा हूँ। आपकी वालदा बेवा है? जी, आप बेवा है। हाँ। आपको एक बेटी है? हाँ जी। क्या मदद होना आपको? मैं बच्ची की फीस होना। क्या कर रही है आपकी बच्ची? पढ़ ले, सेकंड क्लास में है। सेकंड क्लास में है? सेकंड क्लास में है बच्ची। उन्हें हाँ। भी बेवा है, इनकी वालदा भी बेवा है। हाँ। आपके हस्बैंड क्या हुआ? डेड हो गई, हार्ट अटैक। अच्छा, नहीं इतनी यंग एज में? इतनी यंग एज में? आप कुछ काम आता आपको? आप एक वर्कशॉप चलाओ, आप ये लोगों को जो भी खर्चा होता अपन अरेंज करेंगे, या कहीं तो भी एक घर वर किराए का लेके ब्यूटिशियन का कोर्स, टेलरिंग का कोर्स सिखाने का कोई दो मैडमों को बात करो आप। अच्छी बात, अल्लाह अपन करेंगे इंतजाम। अच्छी बात।